दो तिहाई बहुमत के साथ हम लोग जीतने वाले हैं इसमें कोई शक नहीं है तेजस्वी का मतलब रोजगार तेजस्वी का मतलब उम्मीद तेजस्वी मतलब कहता व्यवसाय तेजस्वी ने जो वादा किया तेजस्वी वादा पूरा करेंगे दो तिहाई बहुमत के साथ हम लोग जीतने वाले हैं नीतीश जी कॉपी पेस्ट करते हैं नीतीश जी किसी काम के लायक नहीं है नीतीश जी सिर्फ कॉपी पेस्ट करते हैं जो तेजस्वी ने कहा मैं दो यूनिट बिजली फ्री दूंगा उन्होंने सवा सौ यूनिट किया नीतस्वी ने कहा पच्चीस सौ मां बहन योजना दूंगा किसकी शुरुआत है साल पहले क्या किया नीतीश जी थके हुए हारे हुए मुख्यमंत्री हैं नीतीश जी किसी काम के नहीं रह गए एकदम थक चुके हैं वृद्धावस्था में चले गए नीतीश जी किसी काम के लायक नहीं रह गए जो तेजस्वी कह रहे हैं उसी को बस ये कॉपी पेस्ट कर रहे हैं जैसे देखते ना फेसबुक में कोई कॉपी को पेस्ट करता है उसी प्रकार से कॉपी पेस्ट कर रहे हैं तेजस्वी झूठ नहीं बोलता तेजस्वी ने जो वादा किया तेजस्वी वो पूरा करेगा नौकरी खुद को देंगे जो पढ़ा लिखा टैलेंटेड होगा उसी को नौकरी मिलेगी अब का कंप्लीट कौन करेगा जो पढ़ा लिखा होगा जो करेगा तो जो पढ़ा लिखा होगा जिस परिवार में नौकरी नहीं होगी उस परिवार को तेजस्वी जी ने वादा किया तेजस्वी वादे का पक्का है तेजस्वी बिल्कुल नौकरी देंगे वो इसमें कोई शक नहीं है जिसमें चौबीस प्रकार चौबीस कैरेट सोना होता है उसी तेजस्वी हमारा चौबीस कैरेट सोना है सोने की शुद्धता कैसे नापी जाती है कैरेट से नापी जाती है ना तेजस्वी हमारा चौबीस कैरेट सोना है इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है আমি এই মুহূর্তে রয়েছি আর জেডির দপ্তরে কার্য দপ্তরে এবং আমার সঙ্গে রয়েছেন সর্দার তিনি আমাদের সঙ্গে খবরের মুখোমুখি হয়েছেন আর জেডির যিনি একেবারে কার্যকর্তা তিনি দায়িত্ব রয়েছেন আমরা পেলে বলেন বঙ্গাল সে আয়া হ তো আমি যে মহল দেখরা ডি কে মহল দেখ সারি আদমি লোক তো তেজস্বী চো চা রা ইসে মতলব आप लोग क्या सिचुएशन है यहीं पे बिहार दो तिहाई बहुमत के साथ हम लोग जीतने वाले हैं इसमें कोई शक नहीं है तेजस्वी का मतलब रोजगार तेजस्वी का मतलब उम्मीद तेजस्वी तेजस्वी मतलब व्यवसाय ते ने जो वादा किया तेजस्वी वादा पूरा करेंगे दो तिहाई बहुमत के साथ हम लोग जीतने वाले हैं तो अभी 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 जो मतलब यहीं पे एनडीए का सरकार है अभी तो नीतीश जी बोल रहा है हम लोग घर घर में दस हजार महिला लोग को दिया हुआ है तो यही पे कुछ नहीं कर पाएंगे एनडीए इंडिया नीतीश जी कॉपी पेस्ट करते हैं नीतीश जी किसी काम के लायक नहीं है नीतीश जी सिर्फ कॉपी पेस्ट करते हैं जो तेजस्वी ने कहा मैं दो यूनिट बिजली फ्री दूंगा इन्होंने सवा सौ यूनिट किया नीतस्वी ने कहा मैं पच्चीस सौ मां बहन योजना दूंगा किसकी शुरुआत है बीस साल पहले नीतीश जी ने क्या किया नीतीश जी थके हुए हारे हुए मुख्यमंत्री हैं नीतीश जी किसी काम के नहीं रह गए एकदम थक चुके हैं वृद्धावस्था में चले गए नीतीश जी को इसी काम के लायक नहीं रह गए जो तेजस्वी कह रहे हैं उसी को बस ये कॉपी पेस्ट कर रहे हैं जैसे देखते ना फेसबुक में कॉपी पेस्ट करता उसी तरकार कर है उसी प्रकार से कॉपी पेस्ट कर रहे हैं अच्छा श्रद्धा जी आप बोलिए आप लोग इतना मतलब बोल रहे हैं आप लोग सरकार में आएंगे तो घर घर में अभी तेजस्वी जी बोला है नौकरी देंगे तो दे पाएंगे ऐसे होगा कसी बिल्कुल देंगे तेजस्वी झूठ नहीं बोलता है तेजस्वी ने जो वादा किया तेजस्वी वो पूरा करेगा नौकरी कुछ को देंगे जो पढ़ा लिखा टैलेंटेड होगा उसी को नौकरी मिलेगी अब आई इसका कंप्लीट कौन करेगा जो पढ़ा लिखा होगा जो करेगा तो जो पढ़ा लिखा होगा जिस परिवार में नौकरी नहीं होगी उस परिवार को तेजस्वी जी ने वादा किया तेजस्वी पर वादे का पक्का तेजस्वी बिल्कुल नौकरी देंगे वो इसमें कोई शक नहीं है जिसमें चौबीस प्रकार चौबीस कैरेट सोना होता है तेजस्वी हमारा चौबीस कैरेट सोना है सोने की सुविधा कैसे नापी जाती है कैरेट से नापी जाती है ना तेजस्वी हमारा चौबीस कैरेट सोना है इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है बिल्कुल तेजस्वी ने कहा नौकरी और अब मोदी जी भी आ रहा है अमित शाह जी आ रहा है यहाँ पे आके तेजस्वी को बोल रहा है या औ, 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 इसना, ए, ऐसे करेंगे दूसरा बात आ, चुनाव में नहीं लड़ सकेंगे क्या एस आई आर हो गया यहाँ पे मंगल भी होने का कोशिश को चल रहा है तो एस आई आर मतलब चोरी करके कुछ चपटी करके, कुछ चपटी करके पीछे से सरकार बनाने के लिए तीन लोग हैं वोट चोर गद्दी छोड़िए नारा हम लोगों ने दिया है देखिए मोदी जी ने कहा था हर साल दो करोड़ लोगों को नौकरी मिलेगी किसी को मिली है पूरे हिंदुस्तान में नौकरी मोदी जी ने क्या कहा था इतना ना काला धन आएगा कि हर खाते में पंद्रह लाख आएगा आपके खाते में पंद्रह लाख आया है पत्रकार मोदी तो बस मोदी जी का मतलब झूठ की दुकान एक मुदियाबिन की बीमारी होती है एक तो मोतियाबिन होता है होता है जिसको लाइट जो है वो धुंधली नजर आती है रात में चार आदमी नजर आता है एक हो जाए तो होने के बाद जानते क्या नजर जा आता है हिंदू नजर आता है मुसलमान नजर आता है भारत नजर आता है पाकिस्तान नजर आता है गाय नजर आता है गोबर नजर आता है देखिए गैर एनडीए सरकार को ये अस्थिर नहीं देखिए बंगाल में ममता दीदी को तंग करते हैं बिहार में हमें तंग करते हैं झारखंड में उनको हेमंत सोरेन को ये तंग करते हैं तो ये जो है गैर एनडीए सरकार को ये तंग करते हैं लेकिन देखिए है, माली कौन अच्छा होता है हाँ। माली वो अच्छा होता है इसकी बगिया में किस्म किस्म का फूल हो माली वो कदा भी अच्छा नहीं होता जिसकी बगिया में सिर्फ कमल का फूल हो माली किसे अच्छा करिएगा इसकी बगिया में किस्म किस्म का फूल हो ना ये भारत हमारा जो है, है खूबसूरती है इसकी आप से 500 किलोमीटर दूर जाते हैं वहां बंगाली भाई है वो बंगला बोलते हैं उससे कुछ दूर आगे चल जाते हैं तो आसामी भाई आसामी बोलते हैं कहीं उड़िया बोलते हैं कहीं आप पंजाब में चल जाए तो पंजाबी बोलते हैं हरियाणा में चल जाए बोलते हैं देखिए तो भारत माँ के चार सिपाही हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई भारत मांग चार सिपाही है ना देश की आजादी में चारों का योगदान रहा है ना ये मोदी जी जो है इस देश की खूबसूरती को तोड़ना चाहते हैं तोड़ना चाहते हैं है। ये देश को आगे बढ़ाने वाले में नहीं है ये देश को तोड़ने वाले में थे नरेंद्र मोदी लेकिन जनता इस चीज को समझ चुकी है ये तो नारा देते थे दो मई ममता दीदी गई ममता दीदी आई कि नहीं आई पूर्ण बहुमत के साथ आई ममता दीदी ने इनके छाती पे मूंग धला की नहीं धला धलाल उनकी छाती पे मूंग उसी प्रकार से तेजस्वीन की छाती पर मूंग डलेगा चौदह तारीख को सूरज खिलेगा लेकिन ये बनवास खत्म हो गया होगा एनडीए सरकार का और नई महागठबंधन की सरकार के साथ में स्वतंत्र बिहार में सूरज खिलेगा सदर जी एक आप पूछेंगे सवाल पूछेंगे बोल रहा है ये आई जो बनाया एस बनाने के आदमी लोग बहुत सारे बोल रहा है झूठ आदमी बहुत सारे आदमी लोग को जट जबरदस्ती नाम कटवाया ऐसी ऐसी जो है ना इसका मुख्य रूप से टारगेट है दलित मुख्य रूप से टारगेट है हिंदू मुस्लिम हाँ। जो कि मान इनके वोटर नहीं है वो कहता है गरीब नहीं है गरीबे को मिटा गरीबी नहीं मिटाएंगे गरीबे को मिटा देंगे यही इनका कर्म रह गया यही इनका काज है तो इसमें ये सफल नहीं होंगे इसमें ये सफल नहीं होने वाले हैं सरकार जो है महागठबंधन की बिल्कुल बिहार में बनने जा रही है बीस साल से नीतीश कुमार से कोई नौकरी मांगने आता था उसको लाठी से पिटवाते थे वाटर कैनन उसको पड़वाते थे हर आदमी नीतीश कुमार से न, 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 नरुष्ट है जनरल डाल की तरह से कस जलिया वाले बाग में जनरल डाल ने गोलियां चलवाते थे उसी तो प्रकार से नीतीश कुमार जी यहां लाठियां चलवाती है वाटर कैनन का प्रहार करवाते हैं यही नीतीश कुमार की नियत है यही नीतीश कुमार की नीति है ये एक नंबर के झूठे लोग हैं उन्होंने क्या कहा था नीतीश कुमार जी ने विधानसभा कहा था कि मैं मिट्टी में मिल जाऊंगा जाऊंगा बीजेपी के साथ कभी नहीं आज नीतीश कुमार जी जो है गोद में बैठकर सरकार चला रहे हैं इनके माननीय उप मुख्यमंत्री यहां पर सम्राट चौधरी जी उन्होंने कहा था हम लोग तो सिख है पगड़ी बांधते हैं ये कहते थे ये पगड़िया तैयार खुलेगी जैसे मैं नीतीश कुमार को गद्दी में से उतार दूंगा ये जाकर सरजुग नदी में जाकर अपनी पगड़ी को परवाह करा गद्दी के लिए कुछ भी कर सकते हैं ये कहते थे नरेंद्र मोदी ने कहा था नीतीश कुमार का डीएनए खराब है तो ये कहते थे कि हमको गालियां देते हैं ये नीतीश कुमार जी कटवाते थे अंगूठा कटवा नाखून कटवाते थे बाल भेजवाते थे दिल्ली और बीजेपी का मतलब नीतीश कुमार जी कहते थे बड़का झूठा पार्टी है इन लोग का चल चलित चेहरा यही है ये गद्दी के लिए एक समझौता करके ये लोग बैठे हुए ये कैसे लोग हैं क्या मिली है ऐसे लोगों से जिनकी सूरत छुपी रहे नकली चेहरा सामने आए असली सूरत छुपी रहे सदा जी हम लोग देख रहा है अभी जो हिंदू मुस्लिम करके वोट डिवाइडेड करके ऐसी आदमी लोग को मतलब भड़का रहा है एस आई आर होगा एनआरसी होगा ऐसे डिटेंशन कैंप में भेजवा देंगे बाहर आदमी लोग घुसपेटिया है यही पे ये घुसपेटिया है बंगाल में का भैया बिहार में हाँ इसका जवाब कितने साल से नरेंद्र मोदी शासन कर रहा है ग्यारह साल से ग्यारह साल से घुसपैठिया इनको नजर आ रहा है इनको तो गद्दी छोड़ देनी चाहिए इनको रिजाइन दे देना चाहिए इनकी बॉर्डर सुरक्षा फोर्स क्या कर रही है इनकी सरकार क्या कर रही है निकम में कि बंगाल में आके घुसपैठिया चले या बिहार में घुसपैठिया चले ये क्या कर रहा है जब इनसे नहीं संभल रहा है शासन तो रिजाइन करे रिजाइन इनको करना चाहिए कभी ममता दीदी पर आरोप लगाते हैं कभी तेजस्वी जी पर आरोप लगाते हैं कभी हेमंत सोरेन जी पर आरोप लगाते घुसपैठिया तो आपका काम क्या है आप उसको रोकिए एक भी घुसपैठिए का नाम आज तक उजागर कर पाए धन आएगा स्विस बैंक में इतना काला धन पड़ा इतने लोगों का काला धन एक भी आदमी का ग्यारह सालों में नाम उजागर किया वो तो धन कहाँ गया

यही नरेंद्र मोदी में वह है और अमित शाह है ये झूठ की दुकान चलाते हैं नफरत की दुकान चलाते हैं इनसे अब जनता जो है जान चुकी है कितना देर आप झूठ बोलकर आप सरकार चला लीजिएगा कितना देर आप झूठ बोलकर किसी को ठग लीजिए एक ही बार ठग सकते हैं बार बार किसी को तो आप नहीं ठग सकते एक बार मैंने आपसे झूठ बोलकर कुछ पैसा ले लिया आपको रिटर्न नहीं किया बात में आप हमें देंगे ये मंदिर मस्जिद के नाम पर कहते थे हम राम को लाए हैं उसके बाद ये तालिबान को लाने चले गए तालिबान की इन्होंने पीसी वहां कराई जो राम को लाए थे अब तालिबान को लाएंगे अंधभक्तों को बड़े बड़े सपने दिखाएंगे फिर वोट चोरी करके ये सरकार बनाएंगे बहुत बढ़िया आप लास्ट सवाल पूछेंगे आपको मुस्लिम आदमी लोग कितना गुस्सा क्यों मतलब नफरत का ही करता है लोग भाजपा लोग देखिए बनाने वाले ने किसी में फर्क नहीं बनाया नहीं। मानस की जात सब एक हमारे जी को है, हैं। उन्होंने मानस की जात सब एक है धर्म का बंटवारा जात का बंटवारा तो नीचे आकर हुआ अब जिसे कि मैंने हिंदू वर्ग में जो था जो मतलब आपको सोना चांदी का, का काम करता था उसको सोनार भाई कहा गया जो लोहा का, का काम करता था उसको लोहार भाई कहा गया तो कर्म के अनुसार राज जाति का जा, जाति का बंटवारा ऊपर hmm. वाले ने कोई फर्क बनाया है खून में किसी के किसी के फर्क बनाया है दूध में ऊपर वाले ने फर्क बनाया है ये देश को तोड़ना चाहते हैं देखिए ये कहते हैं मुस्लिम से नफरत करते हैं लाल किला किसका बनाया हुआ है सहन साहज का बनवाया बन हुआ जिस पर झंडा भारत का पड़ता है <laughs> कुतुब मीनार किसका बनवाया हुआ है ताजमहल किसका बनवाया हुआ है वो मुसलमान भाइयों को तो जिसका जो शासन रहता है वो विकास करता है उन्होंने बनवाया तो उनसे नफरत क्यों है क्यों? मैं मोदी से पूछना चाहता हूं आपको अल्पसंख्यकों से इतनी नफरत क्यों है भाई वो भी तो इस देश के नागरिक है इसी मिट्टी में जन्म है जो भारतीय मुसलमान है वो मेरा भाई है मैं उसको कभी कभी भेदभाव न देखिए हमारे संविधान में बाबा साहब भीमराव आंबेडकर ने हिंदू को भी एक वोट देने का अधिकार दिया मुस्लिम को भी एक वोट देने का अधिकार किया सिख को भी एक वोट देने का अधिकार दिया ईसाई को भी एक वोट देने का अधिकार दिया सब संविधान में हमें थोड़ी बांटा है नहीं कोई गरीब है वो भी एक वोट देता मुकेश अंबानी देता को वोट वोट देते देते वो भी एक देते हैं। हमारे बड़े सबसे विशेष रिच, रिच, है ना तो वो भी एक वोट देते है संविधान ने हमें बराबर का अधिकार दिया है संविधान बाबा भीमराव अम्बेडकर का बनाया हुआ।, हुआ लिखा हुआ ये कौन होते हैं बांटने वाले ये अमित शाह नरेंद्र मोदी के अनुसार देश चलेगा कि देश चलेगा हमारे संविधान के अनुसार जो हमारा संविधान कहता है उसके अनुसार देश चलता है उसी के अनुसार चलेगा ये तो बड़ा बड़ा आदमी लोग को साथ भी देता है आदानी को साथ देता है तो तो भी गरीब आदमी लोग को भूखा मार रहा है भूखा पेट से है उसी की सरकार है ये कहते ना बड़े बड़े सपने दिखाएंगे सरकार अदानी अंबानी की ही है नरेंद्र मोदी उन्हीं के पार्टनर रही है हमारे आपके पार्टनर रही है गरीबों के लिए ये सरकार नहीं है पूंजीपतियों की सरकार है আমরা কথা বলছিলাম সর্দারজির সঙ্গে তিনি কিন্তু পরিষ্কার ভাবে জানালেন আগামী দিনে বিহারের মাটিতে কিন্তু দায়িত্ব সহকারে আহ এই তেজস্বী যাদব অর্থাৎ ইন্ডিয়ার যে জোট দলের প্রার্থী মুখ্যমন্ত্রী হিসেবে দাঁড়িয়েছেন রাঘবপুরে তিনি কিন্তু জয়লাভ করবেন এবং ভারী সিট নিয়ে তিনি কিন্তু আসতে চলেছে শুধুমাত্র অপেক্ষা এবং ইন্ডিয়ার যে জোট অর্থাৎ সেই জোটের মুখ্যমন্ত্রী হতে চলেছেন তেজস্বী যাদব অর্থাৎ বাংলা থেকে এই বিহারের রাজনীতি থেকে সমীকরণ পাল্টালে তাহলে বাংলারও রাজনীতিতে মুখ্যমন্ত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় থাকবেন বলে আশা আশাস্বরূপ জানালেন সর্দারজি সমস্ত খবর সমস্ত আপডেট পেতে আপনার খবরে চোখ রাখুন আপনার শখের বাড়িটি কি সুন্দর করে সাজাতে চান চিন্তা কি আছেই তো মুশকিল আসান বাড়ি সুন্দর করে সাজাতে হলে প্রয়োজন টাইলস আর টাইলস মানে নির্ভরযোগ্য একটি নাম যোগেন্দ্র সিং গ্রানিটো নমস্কার আপতক নিউজের সবাই সব দর্শকজনকে আমরা নমস্কার জানাই আমাদের স্টোরের প্রতিষ্ঠানের নাম হলো যোগেন্দ্র সিং গ্রানিটো আমাদের এই প্রতিষ্ঠান নোহেটি গরিফা যেটা পাঞ্জাব ন্যাশনাল ব্যাঙ্ক আছে গরিফা ব্রাঞ্চ তার ঠিক বিপরীতে আছে আমাদের এই প্রতিষ্ঠানে আপনারা টাইলস মার্বল স্যানিটারিওয়্যার ফসেটস সব কিছু পাবেন এবং ন্যায্য মূল্যে পাবেন আমাদের এই প্রতিষ্ঠান সব বর্গের মানুষ এবং সবারের জন্য রইল আপনারা নিশ্চয়ই আসুন আমাদের এই প্রতিষ্ঠানে আশা করি আপনাদের আপনারা সবাই ডিজাইন আজকের যুগে যত নতুনগুলো নতুন ডিজাইন আছে সব কিছু আপনারা আমাদের কাছে পাবেন আপনাদের স্বপ্ন যেন পূরণ হোক তার জন্য আমরা দায়বদ্ধ নমস্কার ফ্ল্যাট বুকিং চলছে আজই যোগাযোগ করুন গীতা কনস্ট্রাকশন বি দশ বাই দুশো উনপঞ্চাশ নিয়ার সেন্ট্রাল পার্ক কল্যাণী বুকিং চলছে কল্যাণী বি টু বাই দুশো একুশ বি টু বাই তিনশো বারো কাছিয়াপাড়া ঘটক রোড সতীশ নন্দী রোড লোক সিনেমা চাঁদমারি রোড লিচুবাগান সিরাজ মন্ডল রোড টিকটিকি বাজার মিলাননগর আগুরিপাড়া রজনীবাবু রোড নিপেন সরকার রোড আর পি স্কুল নৈহাটি ছ নম্বর গেট বিজয়নগর ভাটপাড়া রূপশ্রী হল হালি শহর রাজমহল হাউজিং এস্টেট আজই ফোন করে বিস্তারিত জানুন গীতা কনস্ট্রাকশন সিক্স টু এইট নাইন জিরো সিক্স থ্রি ফাইভ ফাইভ সেভেন নাইন এইট থ্রি ওয়ান ফোর সেভেন এইট সেভেন নাইন ফাইভ Redefine the way you live with elegance, comfort, and timeless design. From classic wooden charm to modern luxury, find everything that makes a house feel like home. Furniture Gallery Premium, where style meets comfort.